आवाज नीचे करो, आवाज नीचे करो। हाँ हाँ, सीओ साहब ऐसे बोल रहा है, आवाज नीचे करो, आवाज नीचे करो। जैसे ही मतलब कि मेरे हस्बैंड बोले कि जब आपके पास ऊपर से नोटिस आया है, जब ऊपर से नोटिस आया तो दिखाइए कागज होगा ना, बस इतना ही। गए लोग, बात किए, बात करते हुए आके और सीधे डंडा चार्ज करने लगे लोग, और का पकड़ के सारे परिवार को ले गए, मारने लगने, पीट।